मूकं करोति वाचालं पंगुं लांघयते गिरिं यत् कृपा तदहं वंदे श्रीगुरुं दीनदारणं। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। पॉजिटिव ट्रांसफॉर्मेशन की इस अगली सीरीज में आज हम डिस्कस करेंगे कैन वी सी गॉड। एंड व्हेन दिस क्वेश्चन कम्स तो देर आर सो मैनी things will be going on in our mind definitely. So please hear attentively, carefully, whatever I will speak, please hear attentively. And at the last of the session, whatever queries you may have, aapke kuch bhi prashn hai, aap please chat box mein type karein. I dedicate this session to my beloved spiritual master, His Divine Grace, A.C. Bhakti Vedanta, Swami Srila Prabhupada. When we talk about spirituality, जब हम आध्यात्मिक की बात करते हैं, बहुत बार तरह तरह की definitions सुनने को मिलती है। दुनिया में इतने philosophers हैं, इतने लोग बोलने वाले हैं, but जैसा कि पिछली classes में हमने सुना, अगर हमें कुछ सुनना है या किसी भी बात पर अगर विश्वास करना है तो उसके लिए जो प्रामाणिक स्रोत हैं वो हैं वेद। अगर हम वेदों से सुने तो things will become more clear. Just like fish out of water cannot be happy, because fish nature is to be live in the water, वो पानी के अंदर ही रहे। Likewise, हमारा जो स्वभाव है, हम living entities का जो स्वभाव है वो शास्त्र बताते हैं, वेद बताते हैं, आनंदमयो अभ्यासात। We are always looking for contentment, satisfaction, bliss, joy, happiness. And that is only available when we add on spiritual activities in our day-to-day life. जब हम आध्यात्मिक की बात करते हैं तो भौतिकवाद, भौतिक दुनिया और आध्यात्मिक दुनिया, भौतिक lifestyle और आध्यात्मिक lifestyle, ये दोनों एक अलग अलग dimensions हैं। No matter how much we earn, how much we enjoy materially, just like द वे वी हैव एक्सप्लोर्ड आवर लाइफ मटीरियली। पहले लोग चटाई पे बैठते थे, आज लोग चेयर पे बैठते हैं। पहले लोग आलती पालती बैठ मार के खाना खाते थे, आज लोग टेबल चेयर पे बैठकर नाइफ और फोक के साथ अच्छे से खा सकते हैं। पहले एन्जॉयमेंट के जो साधन थे वो जस्ट घर में हम लोग खेला करते थे, या बाहर के ग्राउंड्स में थोड़ा गेम्स खेला करते थे, इनडोर्स आउटडोर गेम्स हुआ करते थे। बट आज हमने इतना एक्सप्लोर कर लिया है, आज सिनेमाज, पीवीआर, एंटरटेनमेंट्स, ऑप्शंस, सो मेनी थिंग्स आर देयर। तो मटेरियल डायमेंशन पे हम कितना ही एक्सप्लोर क्यों ना कर लें, स्क्रिप्चर्स बोलते हैं जब तक हम स्पिरिचुअल डायमेंशन एक्सप्लोर नहीं करेंगे वी कैन नॉट अटेन आवर ट्रू नेचर। एंड व्हाट इज आवर ट्रू नेचर? आनंदमयो अभ्यासात, ऑलवेज इन ब्लिस, always in bliss and happy. So I remember one of my friend shared one author's book. I forgot the name of that author, but that author speaks about another dimension, how we can explore. Just like hum ek three dimensional world mein rehte hain jisme hum samajhte hain right, left, up and down. But just imagine there is a world which is two dimensional world. एक दो डायमेंशनल दुनिया है जिसमें केवल और केवल जो डायमेंशंस है, जो जो समझने का तरीका है वो है लेफ्ट राइट, नो अप एंड नो डाउन। तो उस वर्ल्ड में जो लोग होंगे उनको जस्ट एक्सपीरियंस कराना व्हाट इज थ्री डायमेंशनल। इट इज ओनली पॉसिबल व्हेन अ पर्सन हु इज लिविंग इन द थ्री डायमेंशनल वर्ल्ड ही विल मेक हिम रियलाइज। लाइकवाइज व्हेन इट कम्स टू स्पिरिचुअलिटी वी शुड हियर फ्रॉम अ bonafide source that we discussed yesterday, scriptures, Vedas, and people those who are practicing spirituality, they can explore us about the spirituality. So just we will go to a small video which just explains about how to understand our limitations, how limited we are. We are living in a three-dimensional world. एंड आज हम देखें आधुनिक दुनिया में विज्ञान ने इतनी तरक्की करी है और ये रियलाइज भी किया है, बहुत सी मल्टी डायमेंशनल थॉट्स
हम एक्सप्लोर कर सकते हैं. सो जस्ट हैव अ लुक ऑन दिस वीडियो, देन वी विल कंटिन्यू. Welcome to Flatland, a world of only two dimensions, only forwards and backwards, left and right. In this world, there is no up and no down. I said to Ray, "Where's Dotty?" He said, "Well, she's out in line." I said, What the bleep is that thing? In this world, the two-dimensional beings that live here have no concept of three-dimensional objects. These two-dimensional flatlanders have no understanding of cubes, spheres, tetrahedrons, or yours truly. From their 2D perspective, my 3D finger looks something like this. Oh, what the matter is that? Run! Hello, little circle. Fear of the unknown, or should I say, not yet known. It's a puzzle. If we see only what we know, how does anyone ever see anything new? The unknown, how do we ever get out of our box? Hello, little circle. Don't be afraid. Who said that? Where are you? This is always the tricky part to explain. I'm in another dimension, another space. I am above you. Never, never use that word. What word? The A word. Above? It's forbidden. Well, what do you think it means? I don't know, and I don't want to know. You can be so fairly punished if you use that word. Are you a ghost? I hope not. I just have a different perspective than you do. I can see things in a way you can't yet. Oh, yeah? Like what? Well, okay. You have a safe hidden in your pantry. And inside it, you have 12 coins, a will, and a passport. How did you know that? What are you? Are you a god? Well, no more than you. You see, since I am above you, in the third dimension, I can see inside things in your world. Third dimension? You are a crazy ghost. There's only two. Look. So, if I were to touch the inside of your stomach, how would I do that? Well, you'd have to cut through my skin. Otherwise, it's impossible. Stop! Stop! Ready for more? More what? Dimensions. Oh. Directions. No. Yes. But. But there aren't any. More? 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 What will happen to me? What will I become? You'd have to become it to know. Okay. Excellent. No.
तो जब भी हम आध्यात्म की बात करते हैं, सबसे पहला प्रश्न ये उठता है कि हम किसको सुने, किसको समझें, किस पर बिलीव करें। तो जैसा कि पिछली क्लास में हमने डिस्कस किया था कि हमारी लाइफ में बिलीव करना, विश्वास करने के लिए, बिकॉज एनीबडी कैन चीट अस, वी हैव टेंडेंसी टू चीट अदर्स, वी हैव टेंडेंसी टू कमिट मिस्टेक्स, इवन समटाइम्स बिग बिग साइंटिस्ट्स दे ऑल्सो कमिट मिस्टेक्स जस्ट टू गेट सम नोबल प्राइज एंड वगैरह वगैरह, दे प्रपोज सर्टेन फिलोसॉफी जस्ट टू प्रूव देमसेल्व्स दैट दे आर राइट, एज वी डिस्कस यस्टरडे। तो वेदास आर इनक्रेडिबल, वी कैन बिलीव, बट प्रोवाइडेड वेन इट कम्स टू एक्सप्लोर आवर सेल्फ इन द फील्ड ऑफ स्पिरिचुअलिटी, आध्यात्म में अगर हमें एक्सप्लोर करना है तो डेफिनेटली आध्यात्म मतलब भगवान की भी हम बात करते हैं। तो क्वेश्चन आता है, भगवान क्या है, भगवान कौन है, भगवान दिखते कैसे हैं, कैन यू शो मी गॉड, हाउ डज ही लुक लाइक। और समटाइम्स पीपल दे डिराइव देयर ओन कॉन्कॉक्टेड फॉर्म्स ऑफ द लॉर्ड गॉड इन देयर माइंड फैक्ट्री, अपने दिमाग में तरह तरह की धारणाएं बना देते हैं, भगवान ऐसे दिखते होंगे, भगवान वैसे दिखते होंगे वगैरह वगैरह। बट वॉट इज द एक्चुअल डिस्क्रिप्शन ऑफ गॉड, हाउ कैन आई सी हिम, ये सब कुछ दिया है वेदों में, प्रोवाइडेड वी शुड बी वेरी सबमिसिवली वी शुड हियर वेदास, वॉट डज वेदास सेज। बट वी कैन नॉट से गॉड डज नॉट एग्जिस्ट, इट्स जस्ट एन इमेजिनेशन, भगवान होते ही नहीं, क्योंकि भगवान होते क्यों नहीं, क्योंकि हम देख नहीं सकते भगवान को, हमारी आंखों से कहाँ है भगवान, दिखाइए भगवान। तो वी शुड अंडरस्टैंड, टू सी गॉड वी नीड अ सर्टेन क्वालिफिकेशन। इवन व्हेन पीपल सेज गॉड वॉर कुछ नहीं, भगवान तो जस्ट एक इमेजिनेशन है, सो वी नीड टू अंडरस्टैंड इवन एन इमेजिनेशन, हाउ इट कम्स इन आवर डे टू डे लाइफ। जस्ट लाइक इफ आई सी ऑन द कैनवास, बहुत ही ब्यूटीफुल चित्र है, और हम में से बहुत से लोग जानते भी होंगे, हाँ ये बहुत ही फेमस पेंटिंग है मोनालिसा। और इस पेंटिंग को जो कि एक इमेजिनेशन है एक बहुत ही इंटेलिजेंट आर्टिस्ट का, लियोनार्डो द विंची। ऐसे ही बहुत सी पेंटिंग्स हैं और बहुत से आर्टिस्ट्स जिन्होंने उनको कैनवास के ऊपर ड्रॉ किया है, और उस आर्टिस्ट की इंटेलिजेंस हमें समझ में आती है। लाइकवाइज इन नेचर, इफ वी सी अराउंड अस, देयर सो मेनी ब्यूटीफुल पीसेज ऑफ आर्ट, कला के इतने सुंदर सुंदर हमें उदाहरण मिलते हैं। जैसे बहुत ही सुंदर फूलों का गुलदस्ता अगर हम बनाते हैं, तो लॉन से, गार्डन से हम पिक करते हैं फ्लावर्स, हु पेंटेड दिस फ्लावर्स, ब्यूटीफुल बर्ड्स विथ सो मैनी मल्टी कलर्स, ये इतना सुंदर जो कलर है, पेंटिंग है, किस, हु इज़ द आर्टिस्ट, ब्यूटीफुल बर्ड्स, बटरफ्लाइज, एंड सो दिस इज़ द थिंग, हु इज़ द आर्टिस्ट, वो आर्टिस्ट कौन है। सो व्हेन दिस पॉइंट कम्स इन आवर माइंड, बिकॉज एन इमेजिनेशन, एक इमेजिनेशन भी, एक कल्पना भी अपने आप से एक कैनवास पेपर पे नहीं आ सकती है, उसके पीछे एक परफेक्ट इंटेलिजेंट पर्सन है। तो लाइकवाइज वी शुड अप्रिशिएट द इंटेलिजेंस विच आर ऑल अराउंड अस इन द नेचर। 2001 की बात है, स्टीफन हॉकिंस, आप सभी जानते होंगे स्टीफन हॉकिंस, साइंस की दुनिया में ही इज़ अ काइंड ऑफ फादर हु वेंटेड इन सो मैनी रिसर्च लाइन, और उन्होंने बहुत कुछ प्रेजेंट किया। 2001 में स्टीफन हॉकिंस इंडिया आते हैं, और इंडिया में TIFR, टाटा इंस्टीट्यूट ऑफ फंडामेंटल एंड रिसर्च सेंटर्स, वहाँ पर उन्होंने अपना टॉक डिलीवर किया, और उनका जो टॉक था बहुत ही इंस्पिरेशनल था, स्पेशली उन लोगों के लिए जो आध्यात्म में बहुत रुचि रखते हैं। स्टीफन हॉकिंस ने दो प्रश्न रेस किए, उन्होंने कहा दैट वी साइंटिस्ट्स हैव डन ट्रूमंडस रिसर्च स्पेशली इन द फील्ड ऑफ हाउ वी केम इनटू द एग्जिस्टेंस, बट स्टिल टू क्वेश्चंस रिमेन्स अनआंसर्ड टू द मॉडर्न साइंस। वो दो प्रश्न हैं जो आज भी अनआंसर्ड हैं, और वो दो प्रश्न वो बोलते हैं। पहला प्रश्न उन्होंने बोला, हाउ डज दिस क्रिएशन बिगैन, हाउ दिस एंटायर क्रिएशन केम ऑल अबाउट, ये पूरी सृष्टि कैसे बन गई। और दूसरा प्रश्न बोलते हैं, व्हाट इज द पर्पस ऑफ एग्जिस्टेंस, व्हाई वी आर हियर, हम क्यों हैं यहां पर। दैट वॉज अ टू क्वेश्चन ही टोल्ड, दैट वी साइंटिस्ट्स
स्पेशली ही इज नोन फॉर हिज कॉस्मोलॉजिकल रिसर्च लाइन एंड ऑल, और बहुत सारी रिसर्च लाइन में उन्होंने थ्योरीज दी हैं, लाइक थ्योरी ऑफ बिग बैंग, थ्योरी ऑफ बिग चंक, थ्योरी ऑफ इवोल्यूशन. तो मेनी टाइम्स पीपल सेज व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट हाउ दिस एंटायर थिंग्स आर वर्किंग ऑन, पीपल वेरी इजीली ब्लंटली से लाइक ये तो सब नेचर के थ्रू हो रहा है, सब नेचर ने कराया है. बट वी शुड अंडरस्टैंड कि ये नेचर कैसे वर्क कर रहा है. तो द बेस्ट अंडरस्टैंडिंग, बेस्ट थ्योरी जो अब तक हमारे पास अवेलेबल है, हम बोलते हैं बिग बैंग. एंड वॉट वी से बिग बैंग, इट्स अ वेरी नाइस थ्योरी. एट इनफाइनाइट प्रेशर, व्हेन देर वॉज अ टाइम टी इक्वल्स टू जीरो, व्हेन देर वॉज नथिंग, एट टाइम टी इक्वल्स टू जीरो विद अ वेरी इनफाइनाइट प्रेशर ऑन अ इनफाइनाइटली डेसिमल पॉइंट, अ बिग चंक हैपेंड, अ बिग एक्सप्लोजन हैपेंड एंड दिस ब्यूटिफुल क्रिएशन केम ऑल अबाउट. कितनी अच्छी थ्योरी है, राइट? हमें से कितने लोग बिलीव करेंगे इस पे? यस, डेफिनेटली वी बिलीव, बिकॉज इट वी हैव गॉन थ्रू आवर अकेडमिक करिकुलम स्टडीज एंड वी हैव मग अप दीज थ्योरम्स एंड हाउ द लाइफ केम इन टू एग्जिस्टेंस. बट क्वेश्चन कम्स लॉजिकली, हाउ मेनी ऑफ यू विल डेफिनेटली बिलीव? जस्ट लाइक, जस्ट ट्राई टू अंडरस्टैंड. अगर हम देखें जयपुर शहर में, आज से कुछ दशकों पहले NIT जयपुर, जो बहुत ही जाना माना इंस्टीट्यूट है, वो एग्जिस्ट नहीं करता था. तो वो NIT जो जयपुर है वो कैसे एग्जिस्टेंस में आया? एंड द थ्योरी गोज लाइक दैट, वंस देयर वाज अ बेयर लैंड, एक बंजर जमीन थी और वहाँ पर कुछ नहीं था, और एक दिन एक पर्टिकुलर समय पे एक बहुत बड़ा चंक, एक बहुत बड़ा बैंग हुआ, और उस बैंग से सडनली ऑल द इवॉल्व, सब धीरे धीरे इवोल्यूशन स्टार्ट हुआ. इवोल्यूशन थ्योरी जैसे हम जानते हैं, जो छोटे छोटे जो एटम्स हैं वो कलेक्ट हुए एक दूसरे से, और कलेक्ट होते होते सीमेंट बना, कॉलम्स बने, बीम्स बने, बड़ा स्ट्रक्चर बन गया, एक बहुत ही वेल फर्निश्ड इंस्टीट्यूट आ गया. और उस इंस्टीट्यूट में प्रोफेसर्स आ गए पढ़ाने के लिए, और प्रोफेसर्स आएंगे पढ़ाने के लिए तो डेफिनेटली स्टूडेंट्स भी आएंगे, तो बहुत सारे स्टूडेंट्स भी आ गए, और ऐसे NIT जयपुर चल रहा है. सच अ नाइस थ्योरी गाइस. जस्ट लाइक दिवाली के दिनों में हम पटाखे फोड़ते हैं बहुत सारे, और जस्ट लाइक आकाश में बहुत सारे पटाखे हमने फोड़े, और उन पटाखों के फूटने से आसमान से मोबाइल फोन्स गिर रहे हैं, कार्स गिर रही हैं, ह्यूमन बीइंग्स और डिफरेंट लिविंग बर्ड्स इवॉल्व हो रही हैं. सच अ नाइस थ्योरी, राइट? एटलीस्ट अ पर्सन हु हैज एनी सेंस, इसमें थोड़ा भी सेंस है, ही विल नॉट बिलीव इट. How such a well-organized life came all about like that? There are so many examples, just like when we talk about space technology. दुनिया में प्रत्येक देश में आप देखें, हर देश में जो सबसे ज़्यादा रेवेन्यू हम इन्वेस्ट करते हैं, या तो वो मिलिट्री में हम इन्वेस्ट करते हैं या फिर रिसर्च लाइन में हम इन्वेस्ट करते हैं. और स्पेस टेक्नोलॉजी में हम जो रिसर्च लाइन में हम जाते हैं, हम सैटेलाइट्स इवॉल्व करते हैं ताकि हम सैटेलाइट्स की हेल्प से तरह तरह की एप्लीकेशंस डेवलप कर सकें और हमारी लाइफ को और कंफर्टेबल और वंडरफुल बना सकें. बट ये जो सैटेलाइट है, ये अपने आप नहीं आ सकता, इसके पीछे वेल गवर्न्ड टीम इज़ रिक्वायर्ड, जहाँ पे कंट्रोल रूम के अंदर बहुत ही परफेक्ट साइंटिस्ट्स, इंटेलिजेंट ह्यूमन बीइंग्स आर वर्किंग डे एंड नाइट जस्ट टू मॉनिटर दिस सैटेलाइट. और उस सैटेलाइट को जब हम कक्षा में भेजते हैं बाहर स्पेस में, तो उसके बहुत से क्रिटिकल पैरामीटर्स होते हैं जिसको मॉनिटर करने के लिए, जिसको कंट्रोल करने के लिए वी नीड टू जस्ट मॉनिटर 24/7 व्हाट आर द थिंग्स गोइंग ऑन, जस्ट लाइक ओरिएंटेशन, स्पीस, स्पिन, वेलोसिटी, ऑर्बिट डिके करेक्शंस, अर्थ सैटेलाइट डिस्टेंस, हीट डिसिपेशन, कॉस्मिक रेडिएशन वगैरह वगैरह. एंड वेन वी इट कम्स टू अर्थ, अगर हम देखें पृथ्वी, तो पृथ्वी एक सैटेलाइट है जो सूर्य के चारों ओर परिक्रमा लगाती है. और ये जो पृथ्वी है, ये एक छोटी मोटी सैटेलाइट नहीं है जो इसरो या नासा में किसी ने बनाई है. और ये जो पृथ्वी है, ये सैटेलाइट ट्रांजिस्टर्स, डायोड, कैपेसिटर्स या किसी
इंजन से नहीं बना है. अगर हम देखें इस सैटेलाइट पे बिग बिग ओशंस वी कैन फाउंड, बिग बिग कॉन्टिनेंट्स, बिग बिग सिटीज, पीपल, 7 billion पीपल आर लिविंग ऑन दिस प्लैनेट अर्थ एंड विथ सो मैनी ऑफ वेराइटीज ऑफ लाइफ. And this is a satellite which is rotating around the sun. And whatever parameters we discussed just to maintain one satellite, there are so many parameters जिसको control करने के लिए control room चाहिए. Likewise, बहुत सारे critical parameters हैं जो Earth को भी इसको जो पृथ्वी जो सूर्य के चारों ओर चक्र लगा रही है उन parameters को कौन monitor कर रहा है. Just like Earth, not only Earth, there are so many planets and one planet is a satellite of another planet and they all are revolving. And हमें पता है जैसे there are so many examples we find like traffic air control we say. तो अगर airplanes जब space में travel करते हैं तो there is an air traffic control room just to control these. There should be no collision. But we all believe and very strongly believe that all these planets which we are seeing around in this cosmological structure, ये सारे planets revolve कर रहे हैं और प्रश्न उठता है where is the control room? वो control room कहाँ पर है? Where is the control room? So, likewise, when we see the size of a universe, and this universe is so well governed designed. Just have a look, इस दुनिया में कितनी complexity से ये life इतनी beautiful चीज़ें बनी हैं और उसके पीछे just like एक छोटा सा Nokia phone को बनाएंगे तो उसके पीछे एक intelligence उस पर work करती है. और अगर एक iPhone होता है तो एक iPhone के अंदर कितनी कॉम्प्लेक्सिटीज़ इन्वॉल्व हैं और उन कॉम्प्लेक्सिटीज़ को अगर हम देखते हैं तो उसके पीछे डेफिनेटली बहुत ही परफेक्ट इंटेलिजेंस भी इन्वॉल्व होगी. जहाँ पर इंटेलिजेंस इन्वॉल्व है छोटे से कीपैड मोबाइल में, उससे कहीं बेहतर इंटेलिजेंस इन्वॉल्व होगी एक आईफोन मोबाइल में. लाइकवाइज अगर हम देखें यूनिवर्स में जो कि बहुत ही बड़ा है मैक्रो लेवल पे और इवन जो कि बहुत ही गहरा है माइक्रो लेवल पे, एंड दिस कॉम्प्लेक्स यूनिवर्स, who is the creator behind it? Just have a look on this and then we'll explore another.
जैसे गर्मियों के दिन हैं और गर्मियों के दिनों में आम बहुत ही मशहूर हैं, तरह तरह के आम विद डिफरेंट डिफरेंट फ्लेवर्स। तो अभी कुछ ही दिन पहले की बात है, एक एक भक्त, मंदिर के भक्त हमसे शेयर कर रहे थे, जस्ट लाइक क्या आपको पता है कितने वैरायटी के, कितने तरह के आम पाए जाते हैं। तो आई वॉज नॉट अबाउट दैट वॉट इज़ द फिगर, मे बी 5, 10, 12, 20, 25, बट इट वॉज वेरी सरप्राइजिंग टू हियर। जस्ट आई जस्ट गो थ्रू द गूगल एंड जस्ट मैंने फाइंड आउट किया हाउ मैनी वेराइटीज ऑफ मैंगोज आर अवेलेबल इन द कंट्रीज इट्स सेल्फ, एंड यूल नॉट बिलीव दे से 283 तरह के आम पाए जाते हैं, और हर एक आम दूसरे आम से उसके टेक्सचर में डिफरेंट है। हर एक आम का एक डिफरेंट टेक्सचर है, हर एक आम का डिफरेंट साइज है, डायमेंशन है, और उसकी स्वीटनेस और उसकी एक अलग फ्रेग्रेंस है। सो दैट डेफिनेटली वी शुड बी वेरी थैंकफुल टू द गूगल प्रोवाइडिंग सो मच इन्फॉर्मेशन। बट इफ समबडी सेज दैट गूगल इज वर्किंग बाई इट्स ओन, नो, नथिंग इज ऑटोमेटिक इन दिस वर्ल्ड। ऑल द इन्फॉर्मेशंस विच वी आर कलेक्टिंग, विच वी आर गैदरिंग, जो भी हम नॉलेज हम गैदर कर रहे हैं, गूगल हमें इतनी नॉलेज हमें प्रोवाइड करा रहा है, गूगल प्रोवाइड करा पा रहा है बिकॉज देर आर वेल ऑर्गेनाइज टीम वर्किंग बिहाइंड दैट। वर्ल्ड्स मोस्ट जीनियस पीपल आर वर्किंग बिहाइंड दैट। सो लाइकवाइज वेन वी टॉक अबाउट द यूनिवर्स, बिलियंस ऑफ गैलेक्सीज एंड ट्रिलियंस ऑफ स्टार्स कंप्राइज आवर यूनिवर्स। सो कैन इट बी इट इज बींग कंट्रोल्ड इन अ कंट्रोल रूम लाइक नासा और इसरो? हु इज कंट्रोलिंग बिलियंस ऑफ गैलेक्सीज? कैन इट बी नासा? नो वे, वी कैन नॉट इवन से लाइक दैट, बट स्टिल वी से सच अ वेल ऑर्गेनाइज लाइफ। सो इफ यू सी सो मैनी एग्जाम्पल्स लाइक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, वैन इट कम्स टू आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, जस्ट लाइक रोबोटिक्स बहुत ही मशहूर है, और आज ऑटोमेटेड लाइफ में हर चीज़ ऑटोमेटेड हो गया है। जस्ट लाइक अगर एक रोबोट को टू मेक अ रोबोट लर्न हाउ टू लिफ्ट हैंड, हाउ टू होल्ड एन आर्टिकल, सो मच एल्गोरिदम, सो मच प्रोग्रामिंग हैज़ टू बी डन बिहाइंड द टीम। तो लाइकवाइज जैसे एक पानी का ग्लास उठाने के लिए रोबोट को कितना सिखाना पड़ता है, लाइकवाइज उसको एक आर्टिफिशियली इंटेलिजेंस फीड करनी पड़ती है, और वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस भी फीड करने के लिए नेचुरली देर इज अ ब्रेन बिहाइंड इट। व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट देर इज अ ब्रेन, नथिंग इज ऑटोमेटिक, नथिंग इज बैंग, इट्स अ ब्रेन बिहाइंड इट, एंड दिस ब्रेन दे आर वर्किंग। जस्ट लाइक सो मैनी एग्जाम्पल्स इफ यू सी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इन द MIT यूनिवर्सिटी, द एक्सपर्ट सेज दैट द मोस्ट सोफिस्टिकेटेड computer in this world is human brain. And how does human brain works? The author from the famous book Brain, he says the human brain can store more information than all the libraries in the world. वहीं अगर हम देखें, बहुत से psychologists ने भी बोला है human brain is made of a trillion brain cells and each one of these is more powerful and sophisticated than most computer around the planet today. So likewise, हम देखें, just imagine अगर हम किसी मॉल में जा रहे हैं और मॉल के किसी लॉबी में हम खड़े हैं, और आप देखते हैं आप उस मॉल में बहुत सी भीड़ है, बहुत से लोग आ रहे हैं जा रहे हैं, बहुत सारे चेहरे हम देखते हैं, बट सडनली उस भीड़ में जैसे ही हम अपने मित्र को देखते हैं तो इमीडिएटली दैट फीलिंग कम्स, ये हो हाय हाउ आर यू काइंड ऑफ थिंग्स, यस और नो? बहुत सारे चेहरे हमने देखे, हमारे माइंड ने स्कैन किया, हमने किसी पे भी रिएक्ट नहीं किया, बट जैसे ही हमने हमारे मित्र को देखा इमीडिएटली वी रेस्पॉन्डेड। दिस इनक्रेडिबल इंटेलिजेंस इज देयर ऑलरेडी इन विद इन आवर माइंड। तो जैसे एक रोबोट के अंदर इंटेलिजेंस डालने के लिए एक परफेक्ट ब्रेन रिक्वायर्ड है, ह्यूमन ब्रेन, लाइकवाइज हमारे जो ह्यूमन एनाटॉमी में जो हमारी जो नेचुरल इंटेलिजेंस है इसको किसने डाला? क्वेश्चन कम्स, जस्ट लाइक देर आर सो मेनी नाइस एग्जाम्पल्स एंड पैटर्न कंप्लीशन एबिलिटीज, वी ऑल हैव पैटर्न कंप्लीशन एबिलिटी, जस्ट लाइक ऑन द स्क्रीन आई विल शो यू सम एग्जाम्पल्स। सामने क्या है? बैंगलोर, जबकि वहाँ पर जी मिसिंग है। फिर है लंडन, जबकि वहाँ पर एन मिसिंग है। फिर क्या है?
कृष्णा, जबकि वहां पर आर मिसिंग है. लाइक वाइज वी हैव पैटर्न करेक्शन एबिलिटीज, जस्ट लाइक इट इज नॉट मिस बेल्ट, इट इज मिस स्पेल्ट. देन ह्यूमन बींग्स, नो इट शुड बी ह्यूमन बींग्स एंड वेडिंग ड्रेस. सो वी सी we who made the natural intelligence of this incredible complex computer human brain, who is the brain behind it. Nothing comes automatic. There is a perfect well-defined brain required to make a robot work, but there's a natural intelligence is there within our brain. It's all came by its own, by a big chunk, a big bang. Just imagine a monkey sitting on a laptop. एक monkey को हमने laptop दे दिया और laptop पे उसको type करने के लिए बोला. So what is the probability कि वो, what is the probability कि उसके typing से एक Oxford dictionary आ जाएगी? What is the probability? शायद evolve होते होते एक दिन बंदर बहुत ही intelligent हो जाएगा और he will publish a very beautiful poem. Nobody will believe this. Everything is there already. There's a perfect brain behind it. So likewise, if you see the ground reality, how the world is working, and there's not you are having brain, I am having brain, we all are having brains, but we all are having different qualities, skills and disparities. Just like hum mein se kuch log bahut hi fair aur handsome honge, तो कुछ लोग बहुत ही डार्क कॉम्प्लेक्शन के होंगे, कुछ लोग बहुत ही रिच होंगे, तो कुछ लोग बहुत ही स्ट्रगल करते होंगे अपने दिन का एक खाना खाने के लिए, कुछ लोग बहुत ही जीनियस इंटेलिजेंट मेरिटोक्रेसी के साथ वेल डिफाइंड रिसर्च लाइन में जाते होंगे, तो कुछ लोग बहुत ही डल होंगे और छोटा मोटा काम कर सकते होंगे अपनी लाइफ में. समबडी मे बी बॉर्न इन अ पुअर फैमिली स्ट्रगलिंग फॉर वन डे हाउ टू ईट, एंड समबडी बॉर्न विद अ सिल्वर स्पून. सो क्वेश्चन कम्स, हु डिसाइड्स, किसने डिसाइड किया एंड ऑन वॉट बेसिस. जस्ट लाइक हमारी डे टू डे लाइफ में हम बहुत सारी चीज़ डिसाइड कर सकते हैं. आज मैं क्या खाना खाऊंगा, आज मैं कैसे कपड़े पहनूंगा, आज मुझे किस मेरे दिन भर के क्या क्या असाइनमेंट्स होंगे. वी प्लान आवर डे, सो मैनी थिंग्स वी कैन चूज. जस्ट लाइक वी कैन चूज वॉट काइंड ऑफ जॉब आई एम इंटरेस्टेड इन, मेरा लाइफ में पार्टनर कैसा होना चाहिए, वगैरह वगैरह. बट देर आर सो मैनी थिंग्स विच वी कैन नॉट चूज, दे आर गिवन टू अस. So many things, just like for example, when it comes to parents, just like parents, none of us have given an application before our birth. जन्म से पहले हमने decide किया होगा कि मेरे parents ऐसे होने चाहिए, मैं अमेरिका में काश मैं जन्म लूँ, या मैं यूरोप में जन्म लूँ, या मैं भारत में इस पर्टिकुलर जगह पर जन्म लूँ, मेरे फादर ऐसे हों. नो, इट्स ऑल आर गिवन, और ब्यूटी और कॉम्प्लेक्शन और इंटेलिजेंस. सो Who chooses this and on what basis? किसने decide किया है और किस basis पे decide किया है? Is it happening only by chance? We see order and arrangement in this universe, so well governed, beautifully working, and laws are working all over the way, just like laws of mechanics, laws of physics, laws of thermodynamics. चाहे हम macro level पे जाएं, चाहे हम माइक्रो लेवल पे जाएं, परफेक्ट लॉज आर वर्किंग. देन क्वेश्चन कम्स, कैन आवर बर्थ, ब्यूटी, इंटेलिजेंस बी अ मैटर ऑफ बाय चांस? सब कुछ बाय चांस है? सो एक छोटे से तार को अगर हम गर्म करते हैं तो वो भी एक परफेक्ट लॉ फॉलो करता है. परफेक्ट लॉ होता है किस स्पीड से उसकी जो एरिया है वो रिड्यूस होगी, किस स्पीड से उसका एरिया इंक्रीज होगा. इवन व्हेन वी आर वॉकिंग, वी आर नॉट वॉकिंग सिंपली, देयर इज अ लॉ इज वर्किंग, लॉ ऑफ फ्रिक्शन इज वर्किंग. हर जगह इस वर्ल्ड में, चाहे हम मैक्रो लेवल पे जाएं, चाहे हम माइक्रो लेवल पे जाएं, इवन एवरीवेयर लॉज आर वर्किंग, नथिंग इज ऑटोमेटिक. अगर हम रोड पे कभी जाएं और कभी गाड़ी चला रहे हैं और हमें पता नहीं गवर्नमेंट लॉज क्या है, रेड लाइट पे हमें रुकना चाहिए, ग्रीन लाइट पे हमें चलना चाहिए, doesn't mean we have seen lawmaker or not, हमने government को देखा हो चाहे नहीं देखा हो, but laws are not comes by its own,
देर इज अ परफेक्ट लॉ बिहाइंड एवरी लॉ विच कम्स इन आवर डे टू डे लाइफ. जो भी नियम हम हमारे जीवन में, चाहे वो स्कूल के नियम हो, चाहे घर के नियम कायदे हो, चाहे वो सिटीजन्स के नियम, चाहे गवर्नमेंट इंट्रोड्यूस करे, सभी नियम को बनाने वाला एक नियामक होता है, जिसने लॉ मेकर होता है. तो क्वेश्चन कम्स, व्हेन इट कम्स टू आवर बर्थ, ब्यूटी, इंटेलिजेंस, हु डिसाइड्स, हु इज द लॉ मेकर? वी सी एवरीवेयर इन दिस वर्ल्ड द परफेक्ट लॉज आर वर्किंग, चाहे वो मैक्रो वर्ल्ड है, चाहे माइक्रो वर्ल्ड है, वेल डिफाइंड मैथमेटिकल फिजिकल लॉज आर वर्किंग. तो किस लॉ पे मेरा लाइफ में, मेरी जो इंपॉर्टेंट चीज है, मेरा जन्म में मेरा इंटेलिजेंस डिसाइड हुआ है, एंड हु डिसाइड्स? आर एंड दीज लॉज गवर्न वेल? इफ देर आर सच लॉ, द क्वेश्चन कम्स, हु इज द लॉ मेकर? सो फ्रेंड्स, आई वुड जस्ट रिफ्लेक्ट एन इंसिडेंट विद शिला प्रभुपाद, द फाउंडर आचार्य ऑफ इस्कॉन. जब 70 साल की उम्र में वो अमेरिका जाते हैं, तो स्वामी जी से बहुत से लोग मिलने आते थे, बिकॉज जो हरे कृष्णा मूवमेंट है बहुत पॉपुलर हो जाता है, बहुत फेमस हो जाता है, लोग इसको एक्सेप्ट करने लगते हैं, प्रैक्टिस करते हैं, बिकॉज आवर मूवमेंट इज़ वेरी साइंटिफिक मूवमेंट, एंड पीपल फ्रॉम वेल एजुकेटेड डोमेन, दे ऑल्सो अप्रिशिएट द इम्पॉर्टेंस ऑफ स्पिरिचुअलिटी इन डे टू डे लाइफ. तो एक बार एक रिपोर्टर प्रभुपाद जी से पूछते हैं, स्वामी जी आपका जो एजेंडा है वो क्या है, वॉट यू वॉन्ट टू टीच पीपल? प्रभुपाद जी ने बहुत सिंपल सीधे साधे शब्दों में प्रेजेंट किया कि अगर लोग अपनी लाइफ में स्पिरिचुअलिटी को ऐड कर लें, लोगों ने अपने जीवन में मटेरियल लाइफ को इतना एक्सप्लोर कर लिया है, इस मटेरियल डायमेंशन को कितना ही एक्सप्लोर कर ले, अ फिश आउट ऑफ वाटर कैन नॉट बी हैप्पी. मोमेंटली वो थोड़ा खुश हो सकता है, बट फिश आउट ऑफ वाटर कैन नॉट बी हैप्पी. लाइकवाइज आनंदमय अभ्यास, अगर हमें खुश रहना है तो हमें स्पिरिचुअलिटी को अपनी लाइफ में ऐड करना है. इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, एंड स्पिरिचुअलिटी बिगिंस विद हियरिंग बोनाफाइड सोर्स. हम बोनाफाइड सोर्स से सुने, हम वेदों से, शास्त्रों से सुने, एंड वेदों में, शास्त्रों में सब कुछ बताया, डिफरेंट डिफरेंट लॉस. आई वुड रिक्वेस्ट ऑल ऑफ यू, प्लीज अटेंड दिस सेशंस विच आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर यू ऑल, बिकॉज टुमारो वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट दिस लॉज, हाउ दिस लॉज आर वर्किंग, हु इज द गवर्निंग बॉडी, हाउ, कैसे हमारी लाइफ में अच्छा होता है, बुरा होता है, किस बेसिस पे लॉज वर्क करते हैं. तो प्लीज डोंट मिस टुमारो सेशन. बट आई वॉज सेइंग दैट वंस रिपोर्टर आस्क शिला प्रभुपाद जी, शिला प्रभुपाद जी से एक रिपोर्टर ने पूछा कि स्वामी जी आप क्या टीच करना चाहते हैं, तो प्रभुपाद ने बहुत अच्छा से रिप्लाई किया. प्रभुपाद जी बोलते हैं दैट वी हैव सो मैनी डिपार्टमेंट्स ऑफ नॉलेज, वी हैव अ डिपार्टमेंट ऑफ मेटलर्जी, वी हैव अ डिपार्टमेंट ऑफ फिजिक्स, डिपार्टमेंट ऑफ मैथमेटिक्स, डिपार्टमेंट ऑफ इंजीनियरिंग, डिपार्टमेंट ऑफ आर्ट्स. आज बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज है, महाविश्वविद्यालय हैं जहाँ पर हम नॉलेज एक्वायर करते हैं, लेकिन इन सभी विश्वविद्यालयों में हम जो भी नियम पढ़ते हैं, चाहे वो नियम नेचर से जुड़े, चाहे विज्ञान के नियम हों, चाहे वो कॉन्स्टिट्यूशन से जुड़े लॉ के नियम्स हों, हम इतने सारे नियम पढ़ते हैं, लेकिन कुछ नियम जो कि अनरिवील्ड हैं, जो कि आज लोगों तक नहीं पहुँच पा रहे, वो, एंड वॉट इज दैट? द लॉ ऑफ कर्मा. सो वी विल डिस्कस वॉट इज द लॉ ऑफ कर्मा एंड टुमारो सेशन, प्लीज डोंट मिस इट. बट देर इज अ परफेक्ट लॉ बिहाइंड इट. वैन वी आर टॉकिंग अबाउट हु इज द लॉ मेकर, हाउ साइंस अनरिवील ऑल मिस्ट्रीज ऑफ यूनिवर्स. अगर हम साइंस की जब बात करते हैं, तो साइंस कैसे वर्क करती है, हाउ साइंस वर्क्स? जस्ट लाइक आइजक न्यूटन, ही फाउंडेड द लॉ ऑफ ग्रेविटी. He founded the law of gravity. He did not invent the law of gravity. And when he founded the law of gravity, तो उन्होंने क्या पाया? एक एप्पल गिरता है और उस एप्पल के गिरने का कारण होता है ग्रेविटेशन फोर्स. तो इस लाइफ में हम देखते हैं, दिस लाइफ इज एन चेन ऑफ इफेक्ट एंड कॉज. हर एक कारण का एक और कारण है. तो हर एक कारण का एक कारण है. तो प्रश्न उठता है, व्हाट इज द कॉज ऑफ ग्रेविटेशन फोर्स? वो ग्रेविटेशन फोर्स का क्या कारण है? सो व्हेन वी अंडरस्टैंड, इफ यू आर रियली वेरी थॉटफुल, हमें कोई भी चीज ब्लाइंडली एक्सेप्ट नहीं करना है. तो लाइकवाइज इवन स्क्रिप्चर्स आर वेरी वेरी साइंटिफिक, और स्क्रिप्चर्स हमें बताते हैं फर्दर डिटेल्स में कि यस, व्हाट इज द कॉज ऑफ ग्रेविटेशन फोर्स. जस्ट लाइक एन एग्जाम्पल, व्हाई इट इज सो इंपॉर्टेंट. जस्ट लाइक इफ समबडी पंच यू, कोई आपको बहुत जोर से मुक्का मारता है,
और उस मुक्के में बहुत फोर्स होता है, लेट्स से 15 न्यूटन का फोर्स उसने अप्लाई किया, तो प्रश्न उठता है कि हम बदला उस 15 न्यूटन के फोर्स से लेंगे या जिस आदमी ने मुक्का मारा उससे लेंगे। नेचुरली जिस आदमी, जो पर्सन पावर को पजेस करता है उससे लेंगे। लाइकवाइज व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट भगवान, हाँ एक परम शक्ति है और वह शक्ति बहुत अच्छे से, बहुत अच्छे से वेल गवर्न्ड है, सब कुछ कंट्रोलर है, बट देयर इज नथिंग, नो पावर इन दिस वर्ल्ड कैन रिमेन्स बाय इट्स ओन, देयर मस्ट बी अ पावरफुल जो उस पावर को कंसीव करता है। जस्ट लाइक मेरे बोलने की शक्ति और आपके सुनने की शक्ति, मैं डिपेंडेंट हूँ आपके ऊपर, कब, अगर आपने अपनी सुनने की शक्ति को प्रेजेंट रखा और मैंने मेरी बोलने की शक्ति को प्रॉपरली प्रेजेंट रखा, देन वी बोथ कैन एन्जॉय। बट व्हेन इट कम्स टू द हायर पर्सन हुज स्वराक फुल मोस्ट इंटेलिजेंट एंड ही इज द लॉ मेकर एंड हाउ डज ही वर्क, वी शुड अंडरस्टैंड दिस, दिस इज अ वंडरफुल साइंस, जस्ट लाइक साइंस founded so many laws, but and they got so many scientists got so many Nobel Prize prize, but the real prize should go who founded these laws. आज science की कृपा से हमें, हमारी life में इतनी facilities हमें मिली हैं, तो definitely scientists को Nobel Prize मिलना ही चाहिए। लेकिन प्रश्न उठता है, जिन laws को हमने found किया है, जिन laws को जो बनाने वाला है, who is that person, how much he should be look like, दिखता कैसा होगा। So just have a look on this small clip, we'll understand and then we'll go further. So there is only one person in the world who claims that he is the creator. Yes, definitely. अगर हम भगवद गीता पढ़ें तो भगवद गीता में हम पाएंगे जहाँ पे कृष्णा बहुत ही एम्फेटिकली बोल रहे हैं that I have created the sun, I have created the moon, I am the controller of everything. And who accepted this? Even Arjuna, the great warrior. अगर हम देखें महाभारत, जो एक बहुत बड़ा इतिहास है, और महाभारत इतिहास में बड़े बड़े वॉरियर्स अर्जुन, भीष्म, द्रोण जैसे लोगों ने एक्सेप्ट किया दैट हु इज कृष्णा। बट व्हेन वी से अबाउट दिस सब्जेक्ट मैटर, मेनी टाइम्स वी डोंट इवन एक्सेप्ट इट,
बिकॉज वी डोंट हैव फेथ, इट्स ऑल डिपेंड्स ऑन फेथ फ्रॉम वेयर. दैट्स वाई हमें वेदों को सुनना बहुत ज़रूरी है. वेदों में भगवान के बारे में डिटेल में डिस्क्रिप्शन दिया गया है. अगर हम देखें आज के बेस्ट लीडर्स की अगर हम बात करें वर्ल्ड में, अब्दुल कलाम वॉज रेगुलर रीडर ऑफ भगवद गीता, महात्मा गांधी वॉज रेगुलर रीडर ऑफ भगवद गीता, एंड इवन और ग्रेट इंडिया हिज ग्रेट प्राइम मिनिस्टर, ही इज ऑल्सो ग्रेट रीडर ऑफ भगवद गीता. सो एटलीस्ट सबमिसिवली वी शुड हियर वॉट इज दिस ऑल अबाउट. सो देर आर सो मेनी क्वेश्चंस रिलेटेड टू गॉड ऑल्सो, लेट्स कवर क्विकली, देन एट लास्ट वी विल हैव अ स्मॉल सेशन ऑफ मेडिटेशन. सो जस्ट हैव आईज ऑन द स्क्रीन, विल गो क्विकली गो थ्रू एंड देन विल गो थ्रू द मेडिटेशन पार्ट. सो वट आर द फ्रिक्वेंटली आस्क क्वेश्चंस, मेनी टाइम्स पीपल आस्क हु क्रिएटेड गॉड, भगवान को किसने बनाया. मान लिया अगर भगवान ने सब कुछ बनाया है तो भगवान को किसने बनाया है, तो इसको बहुत अच्छे से हम समझ सकते हैं एक एनालॉजी से. जस्ट लाइक ट्रेन, हम देखें इस वर्ल्ड में हर एक चीज़ का कारण होता है. भगवान के बनने का क्या कारण है, जैसे ट्रेन अगर चलती है तो ट्रेन के चलने का कारण है एक बोगी दूसरी बोगी को खींचती है. तभी जैसे बोगी चार अगर चल रही है क्योंकि बोगी तीन उसको आगे से खींच रही है, और अगर बोगी तीन अगर चल रही है क्योंकि बोगी दो उसको आगे से खींच रही है. बट देयर इज वन मोर थिंग इन द ट्रेन जो कि बोगी नहीं है, वो है इंजन, द सेल्फ इल्यूमाइंड, जिसको किसी भी बोगी की जरूरत नहीं है. लाइक वाइज स्क्रिप्चर्स, शास्त्र बोलते हैं भगवान. भगवान की डेफिनेशन क्या है, जन्मादि अस्य यतः, ही इज द ओरिजिनल सोर्स एंड कॉज ऑफ एवरीथिंग. अनादिरादिर गोविंदा सर्व कारण कारणम, ही हैज नो बिगनिंग फॉर ही इज द बिगनिंग ऑफ एवरीथिंग, ही इज द अल्टीमेट कॉज ऑफ ऑल कॉजेस. सो क्वेश्चन कम्स, कैन यू शो मी गॉड, क्या आप मुझे भगवान दिखा सकते हैं. मान लिया कि भगवान सभी कारणों के कारण हैं, मान लिया भगवान ने सब कुछ क्रिएट किया है और वो सभी कारणों के कारण हैं, तो कैन यू शो मी गॉड. देन क्वेश्चन कम्स, हाउ टू अंडरस्टैंड दिस. टू मिस्टेक्स वी आर डूइंग. फर्स्ट मिस्टेक, गॉड इज नॉट आवर ऑर्डर कैरियर. भगवान ऐसा नहीं कि हमने आदेश दिया और भगवान हमारे सामने उपस्थित हो जाए. वी हैव टू अंडरस्टैंड सच अ ग्रेट, कितना ही ग्रेट पर्सन हो उसको अगर हमें देखना है तो वी नीड अ सर्टेन क्वालिफिकेशन ऑल्सो. सेकेंड मिस्टेक वी डू दैट, डू यू हैव एनी क्वालिफिकेशन टू सी गॉड. जस्ट लाइक आई गिव एन एग्जाम्पल, इन द इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम अगर हम देखें तो कुछ ऑब्जेक्ट्स को हम परसीव कर सकते हैं, वो भी जो 4000 आर्मस्ट्रॉन्ग से 7000 आर्मस्ट्रॉन्ग की रेंज में वो हमें विजिबल है. इसका मतलब एंटायर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम में अगर हम देखें तो कुछ पोर्शन की ही चीज हम देख सकते हैं. इट मींस वी आर ब्लाइंड, वी कैन नॉट सी एवरीथिंग. जस्ट लाइक देयर एन एग्जांपल ऑफ ओर्स इन भागवतम, भागवतम के अंदर ओर का एग्जांपल आता है, तरह तरह की ओर्स होती हैं, और सॉइल एक्सपर्ट्स ही बता सकते हैं कौन सी ओर के अंदर कौन सा खनिज ज्यादा पाया जाता है सिंपली बाय देयर एक्सपीरियंस. लाइक प्रभुपाद गिव्स अ ब्यूटीफुल एग्जांपल ऑफ मोटर कार इंजन. अगर इंजन खराब हो जाता है, आई मे बी ड्राइविंग अ कार, और अगर इंजन खराब हो जाता है जस्ट सिंपली बाई ओपनिंग द बोनट ऑफ द कार, आई कैन नॉट अंडरस्टैंड द मैकेनिज्म ऑफ इंजन. लेकिन वही इंजन को अगर एक मैकेनिक देखता है तो कैन ईजिली फिगर आउट वेयर इज द फॉल्ट, हाउ इट विल वर्क. तो लाइक वाइज टू सी गॉड वी नीड द मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वालिफिकेशन इज नॉट इवन लेट्स अगर गॉड आ भी जाए, वी कैन नॉट परसीव गॉड इज लाइक दैट. सो दैट्स वाई भगवान को हमें अपनी माइंड की फैक्ट्री में कॉन्कॉक्ट नहीं करना है कि मेरे अकॉर्डिंग भगवान कोई ज्योति होगी, मेरे अकॉर्डिंग भगवान का कोई निर्गुण निराकार. समटाइम्स वी पीपल रीड स्क्रिप्चर्स एंड दे व्हेन दे रीड स्क्रिप्चर्स देन स्क्रिप्चर्स इट इज़ रिटन तस्य ना प्रतिमा अस्ति, उसकी कोई प्रतिमा नहीं, और चक्षुषा अचक्षुषा, जो भगवान हैं उनकी आंखें नहीं है लेकिन वो सब कुछ देख सकते हैं, भगवान जिनके हाथ या पांव नहीं है लेकिन वो सब जगह जा सकते हैं. समबडी कैन कॉन्कॉक्ट भगवान दिखते कैसे होंगे, भगवान की आंखें नहीं है लेकिन वो सब कुछ देख सकते हैं. सबसे पहले भगवान की आंखें नहीं है मतलब कि वो अंधे होंगे, और भगवान के हाथ नहीं है पाँव नहीं है इट मीन्स वो लंगड़े या लूले हैं. तो वी हैव टू अंडरस्टैंड वॉट काइंड ऑफ फॉर्म, किस प्रकार की फॉर्म को हमें कंसीव करना है. एवरीथिंग इज देयर इन द स्क्रिप्चर्स, स्क्रिप्चर्स नेवर चीट्स अस, स्क्रिप्चर्स हैज गिवन एवरीथिंग, बट टू सी दैट गॉड वी नीड सर्टेन क्वालिफिकेशन. दैट्स व्हाई पीपल दे वर्शिप गॉड इन अ सर्टेन फॉर्म एंड दैट फॉर्म इज ऑलरेडी देयर. जस्ट लाइक एक पेपर है, इसकी कोई वैल्यू नहीं है, लेकिन इस पेपर को अगर
अगर वहीं अगर हम बात करें एक 2000 का नोट, उस 2000 की नोट की बहुत वैल्यू है क्योंकि वो निकल गया है RBI बैंक के थ्रू से, ऑथराइज्ड. लाइकवाइज देर आर ऑथराइज्ड वे टू सी गॉड, जस्ट लाइक आई कैन सी अ मेटल, आई कैन सी यू, यू कैन सी मी, आई कैन सी दिस ग्लास. लाइकवाइज भगवान की प्रतिमा को कैसे हम डिजाइन बना सकते हैं, उनकी आंखें कैसी है, वो दिखते कैसे हैं, एवरीथिंग इज देयर. तो लाइकवाइज टू सी गॉड वी नीड टू डेवलप अ क्वालिफिकेशन दैट मींस लव. दैट्स व्हाई भगवान को अगर हमें देखना है, सो स्क्रिप्चर्स बोलते हैं प्रेमांजन छुरित भक्ति विलोचनेन, विद लव वी कैन सी गॉड. सो क्वेश्चन कम्स, इफ गॉड एग्जिस्ट देन व्हाई सो मेनी ईवल्स एंड सफरिंग्स एग्जिस्ट इन दिस वर्ल्ड. सो देयर इज अ वेरी कॉमन सेइंग, बार्बर डज नॉट एग्जिस्ट. एक बार एक बार्बर होता है जो भगवान पे विश्वास नहीं करता है, और एक बार्बर जो नाई होता है उसके दुकान पे एक पर्सन होता है जो बहुत ही भगवान पे आस्था रखने वाला होता है, भगवान के पूजा पाठ करने वाला होता है. तो एक बार बार्बर ने जस्ट कमेंट कर दिया उस अपने कस्टमर को, अपने ग्राहक को, कि तुम्हारे भगवान भगवान कुछ नहीं होते. तो कस्टमर ने पूछा, तुम ऐसे कैसे बोल सकते हो भगवान कुछ नहीं होते. तो बार्बर बोलता है, नाई बोलता है, अगर तुम्हारे भगवान होते तो क्यों इतना प्रॉब्लम्स हैं, भगवान तो सबके वेल विशर होते हैं, फिर क्यों इतनी प्रॉब्लम्स हैं, कभी कोरोना वायरस जैसी प्रॉब्लम आती है, कभी साइक्लोन आता है, कभी कोई बड़ा एपिडेमिक आ जाता है, कभी भूकंप आ जाता है. तो आई वुड से गॉड डज नॉट एग्जिस्ट. इफ गॉड एग्जिस्ट देन, अगर गॉड होते तो ये प्रॉब्लम्स होती ही नहीं. तो ये जो कस्टमर होता है बहुत इंटेलिजेंट होता है, टू मेक दैट बार्बर रियलाइज. एक दिन वो बार्बर की शॉप पे एक भिखारी को लेके आता है, और जो भिखारी होता है बहुत ही गंदा सा उसका फेस होता है, बड़ी बड़ी दाढ़ी होती है. और ये जो कस्टमर होता है बार्बर को बोलता है कि बार्बर साहब, ये जो भिखारी है ये बोलता है कि नाई एग्जिस्ट नहीं करते हैं, शहर में नाई नहीं होते हैं, हेयर ड्रेसर जैसी शॉप्स नहीं है. तो ये जो बार्बर होता है ये सरप्राइज हो जाता है, अरे इस भिखारी को तो मैं रोज़ देखता हूँ, मेरे दुकान के आगे आता है और भीख मांग के जाता है, कैसा मूर्ख है, बार्बर एग्जिस्ट नहीं करते. तो कस्टमर बोलते हैं, बोले ही सेज बार्बर डज नॉट एग्जिस्ट. Then that barber says, अरे every day he comes to my shop, he takes money from me, I give him donation. वो exist नहीं करता, जब तक मेरे पास नहीं आएगा तो उसकी ये गंदगी जो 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 उसका जो bad looking face है वो कैसे good looking face हो जाएगा. Customer उसको realize कराता है कि likewise, जब तक हम भगवान के पास approach नहीं करेंगे problems बढ़ती रहेंगी. You look people, there was the time when people were very spiritual, और उस time पे problems भले इतनी ज़्यादा नहीं होंगी, लेकिन आज की life में problems exponentially और increase हो रही है. There is a need, strong need of spirituality. So, तो we need to approach God. We need to approach God to see God. So, nun werde ich euch beweisen, dass Gott, wenn es ihn gibt, böse ist. Hat Gott alles, was existiert, erschaffen? Wenn Gott alles erschaffen hat, dann hat er auch das Böse geschaffen. Das bedeutet, Gott ist böse. Herr Professor, existiert Kälte? Was für eine Frage soll das sein? Natürlich existiert die Kälte. War euch noch nie kalt? Nein, in der Tat, Herr Professor, die Kälte existiert nicht. Nach den Gesetzen der Physik ist das, was wir als kalt empfinden, nur das Fehlen von Wärme. Und existiert Dunkelheit, Herr Professor? Selbstverständlich existiert sie. Nein, sie ist nur das Fehlen von Licht. Wir können das Licht messen, aber die Dunkelheit nicht. Das Böse existiert nicht, genau wie die Kälte und die Dunkelheit. Gott hat das Böse nicht geschaffen. Es ist das Ergebnis dessen, was Gottes Hand noch nicht berührt hat. तो likewise, अगर हमें गॉड को देखना है, गॉड को रियलाइज करना है, सबसे पहले हमारी ऑल परवेडेड जो हमारी भगवान की जो इंटेलिजेंस है सभी जगह, हम उसको जस्ट कंसीव कर सकते हैं. बस टू सी गॉड we need to follow a bona fide process, because we cannot say bluntly there is no controller in this world, there is no creator in this world. Just like in summary if we say existence of God is not a belief, it is a concrete reality. God is the supreme creator and lawmaker, God is the cause of all causes, and we need qualifications to see God. So
आई वुड से इन अ वेरी सिंपल मैनर, अगर हमें लाइफ को रियली वंडरफुल बनाना है दैट वी हैव टू एड ऑन स्पिरिचुअलिटी इन आवर डे टू डे लाइफ. एज फ्रॉम द बिगनिंग ऑफ दिस वर्कशॉप पॉजिटिव ट्रांसफॉर्मेशन वी आर डिस्कसिंग द गोल ऑफ लाइफ इज टू बी स्पिरिचुअल, टू बी एड ऑन स्पिरिचुअल एक्टिविटीज इन आवर डे टू डे लाइफ. इस लाइक पहले सेशन में डिस्कस किया था मेडिटेशन के बारे में और रीडिंग गुड बुक्स के बारे में, हम अच्छी बुक्स पढ़ें. सेकेंड सेशन में हमने डिस्कस किया वेदों की इंपॉर्टेंस क्यों है हमारी लाइफ में. तो प्रैक्टिकली और आज हम डिस्कस कर रहे हैं कि गॉड को हम देखने के लिए वी नीड अ बोनाफाइड सोर्स जहाँ से हम सुने भगवान की. एटलीस्ट हम ऑल परवेडिंग इंटेलिजेंस हम सब जगह देख सकते हैं, और अगर हमें भगवान को राइट नाउ अगर रियलाइज करना है तो देर इज अ बोनाफाइड वे टू रियलाइज गॉड. स्क्रिप्चर्स बोलते हैं वी शुड फॉलो अ मेडिटेशन. जस्ट लाइक टुमारो वर्ल्ड योगा डे इज देयर, एंड दिस वर्ल्ड योगा डे वी शुड सेलिब्रेट विद द रियल योगा विच इज मेंशन इन द स्क्रिप्चर्स. एंड अनदर डे वी विल डिस्कस वॉट आर द योगा, हाउ टू डू दिस योगा. बट द करंट योगा विच इज मेंशनड इन द स्क्रिप्चर्स इज वी शुड चैंट द बोनाफाइड मंत्रास. वैन वी चैंट वी कैन इमीजिएटली रियलाइज गॉड. एंड नॉट आई एम सेइंग मैनी पीपल आर प्रैक्टिसिंग दिस एंड दे हैव रियलाइज्ड अ डिफरेंट डायमेंशन, दे हैव एक्सप्लोर्ड टू रियलाइज दैट देर इज समथिंग मोर. वी हैव टू एक्सप्लोर दिस स्पिरिचुअल डायमेंशन टू रियलाइज गॉड. सो जस्ट give your little time on this meditation. I'm just playing a soundtrack of this Hare Krishna Mahamantra. There's a screen. We will chant. And just for 2 minutes, if you can meditate, I would like to take another 5 minutes. And please give your valuable time. So for a few couple of minutes, we will chant. And if you have any query, you can write on the chat box. We would like to cover it. And please don't follow और फोक ऐप. इफ़ यू आर एनी क्वेरी प्लीज़ मीट आवर फोक गाइड. आपके फोक गाइड से आप डिस्कस करें और आपके कुछ भी क्वेरीज आप उनसे बात करें. और स्पिरिचुअलिटी बिगिंस विद मेडिटेशंस एंड हियरिंग बोनाफाइड स्क्रिप्चर्स. तो आप के चैट बॉक्स में आज आप आज का क्विज आपको आपको फोक ऐप में आपका आज का क्विज मिलेगा. आप उस क्विज पे जाएं, आप किस को अटेंड करें और प्लीज़ मीट योर फोक गाइड. आपके फोक गाइड से आप बात करें और आपको और डिटेल में इसके बारे में अगर आपको जानकारी चाहिए आप उनसे डिस्कस करें. सो लेट अस बिगिन विद अ स्मॉल मेडिटेशन हाउ टू चैंट. आई वुड जस्ट से आप एक माला लें और उस माला पे 108 बार ये हरे कृष्ण मंत्र का आप जप करें. एंड आप एकांत में कहीं पर अपनी ही आवाज़ को सुनें. अभी मैं ट्रैक पे साउंड ट्रैक पे एक ट्रैक चलाता हूँ, जस्ट आप उसको पे मेडिटेट करें हाउ इट विल वर्क. एंड डिस्टिंक्टली हमें एक एक वर्ड प्रोनाउंस करना है डिस्टिंक्टली, और आप इसको अच्छे से सुने. एंड दिस इज द रियल योगा. सो प्लीज चैंट विद मी ऑल. तो जब करने की विधि है आपको अपनी ही आवाज़ को सुनना है डिस्टिंक्टली, आपको प्रोनाउंस करना है हर शब्द और मेडिटेट करना है. एंड फेथफुली आप इसको कीजिए, डेफिनेटली यू विल एक्सप्लोर द फर्दर डायमेंशन ऑफ स्पिरिचुअलिटी. एंड आई विल कंक्लूड माई टॉक विथ फ्यू वर्ड्स. जस्ट लाइक टुमारो इज़ अ वर्ल्ड योगा डे, सो सेलिब्रेट योर लाइफ विद एडिंग योगा इन योर डे टू डे लाइफ. एंड द बोनाफाइड योगा एज
we discussed is a bona fide yoga. Just meditate on every single sound you pronounce and this mantra you can chant. Because अगर हम देखें, तीन तरह के लोग होते हैं, भोगी, योगी और रोगी. तो स्पेशली भगवत गीता में कृष्णा बोलते हैं, तस्माद योगी भव अर्जुना. वी हैव टू डू आवर ड्यूटीज, बट हमारी ड्यूटीज हमें करनी है बहुत ही एक्सपर्टली. जस्ट लाइक कृष्णा ने अर्जुन को ये नहीं कहा कि आप युद्ध क्षेत्र छोड़कर भाग जाइए. कृष्णा ने अर्जुन को कहा कि आपको अपने कार्य करने की जो शैली है उसको बदलना है. तो लाइकवाइज हमारी लाइफ में हमें कुछ छोड़ना नहीं है, हमें ऐड ऑन करना है. उसी को कहते हैं योग. योग मीन्स टू ऐड. और जो योग है वो बोनाफाइड तरीका है जो शास्त्र में बताया कि हमें योगी बनना है. जैसा कृष्णा से तस्मात योगी भव अर्जुना, ओ अर्जुन तुम योगी बनो. एंड टू बिकम ए योगी यू नीड नॉट टू चेंज योर अटायर, यू नीड नॉट टू चेंज योर प्लेस, यू सिंपली नीड टू चेंज योर मेंटेलिटी. अदरवाइज इफ यू आर नॉट योगी, इफ यू आर नॉट बिकमिंग योगी बींग अ ह्यूमन बींग, देन वी विल बिकम रोगी. बिकॉज वी हैव टू मेंटेन आवर लाइफ इन अ बैलेंस्ड वे एंड वी कैन नॉट बिकम ए भोगी. भोगी कौन होता है? भोगी होते हैं एनिमल्स. आप देखिए दे आर बेस्ट इन एवरी फील्ड. अच्छे खाने में, अच्छे सोने में, जो जो पशु हैं हमसे बहुत एडवांस्ड हैं. सो दैट इज पशु योनि इज भोग योनि. बट वैन इट कम्स टू मनुष्य योनि इज योग योनि. और अगर हमने योगिक तरीके से अपने मनुष्य जीवन को जिया, देन हमारी लाइफ में कभी भी कोई रोग भी नहीं होंगे, ना फिजिकल रोग ना मेंटल रोग, और हमारा लाइफ और वंडरफुल बन जाएगा. सो विद दिस आई विल कंक्लूड माई टॉक. आई रिक्वेस्ट ऑल ऑफ यू प्लीज़ विजिट फोक ऐप. और फोक ऐप में आपको आज के सेशन से जुड़ा हुआ क्विज मिलेगा, उस क्विज को आप अटेंड करें. और अगर आपको कुछ भी क्वेरीज हैं, प्लीज़ कॉल टू योर फोक गाइड. एंड आपको बोनाफाइड सोर्स से आपको रीडिंग करना है, आई वुड रिकमेंड, आप शिला प्रभुपाद जी की पुस्तक है द साइंस ऑफ सेल्फ रियलाइजेशन, आप उसको पढ़ें, उसको एक्सप्लोर करें. आपको कुछ भी डाउट्स हैं तो प्लीज़ डोंट हेजिटेट टू डिस्कस विद योर फोक गाइड. सो विद दिस विल एंड हियर. हरे कृष्णा.